Good morning, dear students. How are you? How is your study going on? Okay. I think you would have started with your practice of problem solving. So problem solving means whatever the modules are given to you. Some 2-3 students also called me for the same. Some problems in the module they are not able to understand. So some problems we will see here. But before that, I think it's very much necessary, very much important to complete our main theory. Whatever it is, there. Not only theory, is whatever that which is important. I think that that must be given to you. That must be completed at first. So I will first complete that, and then we will go again for the problem solving. So that we will be in one flow, and you will be able to get exact idea of problems. So don't worry about problems. I am there to help you. Time is enough with us. There is no problem. Only keep in mind, you have to do your work honestly and regularly. Continuity is important. And notes. Maintaining your notes is also very important. Also, one thing I saw at morning, I am sending the lecture. Okay, 7:30. I think on Monday and Tuesday, some students are not watching that at morning. Then they are watching. If the reason is you are not getting up early, then that reason is not acceptable. Your network connection is not there, or your Wi-Fi is not working, something like that reasons, it's okay. I mean, understand. But if you are not getting up early, and because of that you are watching my lecture afterwards, that is not acceptable. Okay, so try to improve yours. Okay, so shall we start with that? Okay. So last lecture we have studied about satellite. तो आज उसका पूरा करते हैं और उसके बाद में जो पहले भी दिया है आपको केपलर्स लॉ ऑफ प्लैनेटरी मोशन वो पूरा करते हैं. उसमें से एक लॉ तो मैंने आपको पढ़ा है, टी स्क्वायर इज प्रोपोर्शनल टू आर, बाकी का भी आपको पढ़ना है. तो अभी सैटेलाइट में मैंने आपको बताया था ऐसा एक बॉडी है जो अर्थ के अराउंड सर्कुलर मोशन में मूव करता है. सर्कुलर ऑर्बिट होता है, कभी भी थोड़ा सा ऑर्बिट अर्थ के हिसाब से दे मे चेंज, डिपेंड्स ऑन द मींस. ओके, सो हियर योर सैटेलाइट, हियर इज योर अर्थ. अर्थ इज ऑफ मास एम, सैटेलाइट इज ऑफ मास एम, स्मॉल एम, एंड इट इज यू. देन वी हैव स्टडीड क्रिटिकल वेलोसिटी रूट जी एम अपॉन आर. नो नीड टू राइट नाउ बिकॉज ऑलरेडी वी हैव नोटेड दैट, दैट इज द क्रिटिकल वेलोसिटी. Then escape velocity, you are knowing. If I will project that satellite with escape velocity, काय होणार? तो satellite Earthच्या gravitational fieldच्या बाहेर जाणार. Okay. And critical velocity means जेवढी velocity त्याला तुम्ही initially देणार, ती जर critical velocity एवढी असेल, then your planet or your satellite will be revolving around the Earth. Okay. ही Earthची radius झाली आणि ही height झाली h, and that's why this total r will be going to be r plus. Now, there is one more type of a satellite, that is called as geostationary satellite. Geostationary satellite. So, what is the importance of geostationary satellite? What is the importance of geostationary satellite is that whenever we are doing our day-to-day things, we need internet, we need geotagging, hai na? Locations, we are using Google location and all. So that all, everything for the Earth is maintained by geostationary satellite. So geostationary satellite is what? Weather forecasting is done, climatic conditions, photographs of the Earth's surface, finding out where, how much tides are there in the sea, is there any tsunami, if it is there, about to come, then prior they are giving the idea. So geostationary satellite, iska meaning hai, aisa satellite having time period of revolution equal to the
Earth's revolution time. Okay, a satellite having time period. A satellite having time period equal to time period of revolution or rotation, not revolution, rotation. Time period of rotation of Earth. तो क्या हो जाएगा? एकदम easy, एकदम easy. सपोज ये मेरा अर्थ है और यहाँ से सैटेलाइट, इनका अगर टाइम पीरियड अलग अलग सा है तो सैटेलाइट चक्कर चलाते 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 अर्थ के किसी एक पार्ट पे कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाएगा, क्योंकि विथ रिस्पेक्ट टू सैटेलाइट एज दे आर नॉट मूविंग विथ सेम स्पीड, सॉरी नॉट सेम स्पीड, सेम टाइम पीरियड. तो इसको अगर सपोज एक्स लग रहा है टाइम और इसको अगर x प्लस समथिंग लग रहा है तो ये पीछे पड़ पीछे हो जाएगा और ये ऐसा हो नहीं हो पाएगा. सपोज यहाँ पर एक पॉइंट है और उसको अगर इफ आई वॉन्ट टू ऑब्जर्व दैट पॉइंट मीन्स एनी प्लेस, सपोज इंडिया पे मेरे को फोकस करना है, मैंने सैटेलाइट छोड़ा है इसमें अपने स्पेस में सैटेलाइट छोड़ा है इंडिया ने और इंडिया को खाली इंडिया का सब लोकेशन ट्रेस करते रहते हैं सपोज, तो सैटेलाइट को कैसे होना चाहिए? जैसे अर्थ घूमेगा वैसे सैटेलाइट को भी घूमना चाहिए वैसे ही, तो इट विल बी नाइसली फोकसिंग ऑन दैट पर्टिकुलर एरिया ऑफ द अर्थ. एक यूज हुआ, बहुत सारे ऐसे साइंटिफिक यूज है जिसके लिए उस सैटेलाइट को अर्थ के किसी एक पोर्शन पे स्टेशनरीली, मतलब स्टेशनरी मतलब वो इट विल नॉट बी स्टेशनरी बट एज दे बोथ विल हैव सेम टाइम पीरियड फॉर अर्थ एंड फॉर सैटेलाइट, सैटेलाइट विल फाइंड दैट पॉइंट ऑन अर्थ, दैट प्लेस ऑन अर्थ टू बी स्टेशनरी. इट इज नॉट स्टेशनरी एक्चुअली बट एज दे बोथ बोथ आर मूविंग विथ सेम टाइम पीरियड तो क्या हो जाएगा? सैटेलाइट उस एरिया पे ठीक से फोकस कर पाए. तो ये टाइप ऑफ सैटेलाइट उसको बोलते हैं जियोस्टेशनरी सैटेलाइट. अ सैटेलाइट हैविंग टाइम पीरियड इक्वल टू द टाइम पीरियड ऑफ रोटेशन ऑफ अर्थ. तो आपको मालूम है टाइम पीरियड ऑफ रोटेशन ऑफ अर्थ 24 आवर में अपना दिन बदलता है, उतना उसका अगर दिया टाइम पीरियड उसका वैल्यू डाला अगर टी स्क्वायर इज प्रोपोर्शनल टू आर क्यूब इस फॉर्मूला में, मतलब उसका जो मेन फॉर्मूला आता है 2π/4π r जी एम रूट ऑफ जी एम अपॉन आर स्क्वायर आर, हाँ या जी एम अपॉन आर क्यूब वगैरह जो कुछ है उसका फॉर्मूला जो मैंने लास्ट लेक्चर में दिया है आपको टी स्क्वायर इज इक्वल टू, तो उस फॉर्मूला में डाला देन टी स्क्वायर का वैल्यू कितना डालेगा, अर्थ का टी जितना है उतना टी का वैल्यू डालने का उसका स्क्वायर करो, बाकी का वैल्यू डालो जी का मास ऑफ अर्थ डालो वो सब अगर वैल्यू आपने डाला देन यू विल बी एबल टू गेट द करेक्ट रेडियस, करेक्ट रेडियस. और अगर आपको जो रेडियस मिल गया तो वही रेडियस आर आर वो आर आप वी सी के फॉर्मूला में डाल सकते हो, तो उतनी वेलोसिटी से उसको इधर से प्रोजेक्ट करना है और उधर प्रोजेक्ट होने के बाद उतनी वेलोसिटी से उस सैटेलाइट को अर्थ के अराउंड घूमना चाहिए उस स्पेसिफिक रेडियस में. लेट मी रिपीट, जियोस्टेशनरी सैटेलाइट मींस अ सैटेलाइट हैविंग टाइम पीरियड इक्वल टू टाइम पीरियड ऑफ रोटेशन ऑफ अर्थ. तो अर्थ का अपना रोटेशन खुद के अराउंड रोटेशन रोटेट करने के लिए तो एक दिन काफ़ी है अर्थ के लिए, इसलिए आप दिन रात होते हैं ना, सत तो उधर है तो अर्थ ऐसे घूमती है तो दिन रात होता है आपका, वी आर गेटिंग डेज एंड नाइट, सो 24 आवर इज द टाइम पीरियड ऑफ द अर्थ. So, if you want to make the satellite to be having same time period as that of the Earth, then we are having the formula for time period. In that, put the value of time period to be equal to the value of time period of Earth, that is 24 hours. Getting your point? And then find the radius. How much radius? Radius means of orbit. So, Earth ka to R, capital R radius hai. Ye wala. To aapko ye dhoondna padega R kitna hai uske. वो ढूंढ सकते हो. आफ्टर दैट
दैट वैल्यू आपने क्रिटिकल वेलोसिटी में डाला तो आप उसका क्रिटिकल स्पीड, क्रिटिकल ऑर्बिटल वेलोसिटी, क्रिटिकल वेलोसिटी फाइंड कर सकते हो। वैसे भी टी इज इक्वल टू पाई आर अपॉन वी सी, ये फॉर्मूला यूज करके भी आप उसका क्रिटिकल वेलोसिटी जान सकते हो। टी का वैल्यू आपको मालूम है, अर्थ का जितना टाइम पड़े उतना डालने का, देन यू विल बी एबल टू गेट द एग्जैक्ट एंड करेक्ट आइडिया अबाउट द क्रिटिकल वेलोसिटी ऑफ द सैटेलाइट। देन यू कैन गेट द रेडियस ऑफ द ऑर्बिट ऑफ द सैटेलाइट, ऑल्सो यू कैन गेट द बाइंडिंग एनर्जी ऑफ द सैटेलाइट। जो आपने बाइंडिंग एनर्जी के लिए फॉर्मूला दिया था जी एम एम अपॉन, हाँ वो सब आपको कर सकते हैं। सो दैट वॉज ऑल अबाउट, दैट वॉज ऑल अबाउट द सैटेलाइट, प्रोजेक्शन ऑफ द सैटेलाइट। तो हमने पहले से देखा है सैटेलाइट को प्रोजेक्ट कैसे करते हैं, रॉकेट से लॉन्च करते हैं उसको एक स्पेसिफिक हाइट पे जाने के बाद रॉकेट को। हाँ अभी आपको थोड़ा सा मैं उसका आइडिया देता हूँ। रॉकेट होता है, रॉकेट के ऊपर सैटेलाइट रखते हैं, फिर से आपको एक्सप्लेन करता हूँ जिनको समझा नहीं उनके लिए। तो रॉकेट प्रोपेल होने के बाद एक स्पेसिफिक हाइट पे जाता है और बाद में वो टिल्ट करते हैं उसको और आधा पार्ट उधर से डिटैच करते हैं। अभी क्या होता है, ऐसे जाने के बाद उस रॉकेट को एक स्पेसिफिक वेलोसिटी मिल जाता है, होता है उसका। जब वो वेलोसिटी क्रिटिकल वेलोसिटी का वीसी है, क्रिटिकल वेलोसिटी जितना है, उस टाइम क्या करते हैं, उसी टाइम उसको टिल्ट करते, पीछे वाला पार्ट निकल जाता है। और अभी उसको ऐसे ऐसे किया है ना, तो ऐसे किया तो दिखा दो, देखो ये अर्थ है और यहाँ से मेरा यहाँ तक रॉकेट चला गया, बाद में रॉकेट को टिल्ट कर दिया और ये वाला हिस्सा निकाल दिया, तो अभी क्या हो जाएगा, ये एक है तो इसका वेलोसिटी कहाँ है, सो इट वर्क्स एज अ टेंजेंशियल लीनियर वेलोसिटी। आपको मालूम है सर्कुलर मोशन में तो क्या होता होता रहेगा, इसको खुद का वेलोसिटी है लेकिन इसके ऊपर फोर्स भी है, ग्रेविटेशनल फोर्स, उसके ऊपर ग्रेविटेशनल फोर्स भी एक्ट करेगा, तो क्या हो जाएगा, वो आगे जाते जाते थोड़ा नीचे गया, नीचे मतलब तो ग्रेविटेशनल फोर्स विल मेंटेन द यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन ऑफ द सैटेलाइट। ये पॉइंट आपको नहीं पता है तो उसको थोड़ा नोट डाउन करके रखो, द ग्रेविटेशनल फोर्स विल मेंटेन द यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन ऑफ द सैटेलाइट। मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा, ग्रेविटेशनल फोर्स विल बी एक्टिंग एज सेंट्रीपेटल फोर्स। सर्कुलर मोशन में हमने देखा द फोर्स विच इज अलॉन्ग द रेडियस एंड टूवर्ड द सेंटर, द फोर्स विच इज अलॉन्ग द रेडियस एंड टूवर्ड्स द सेंटर, उसको हम क्या बोलते हैं, सेंट्रीपेटल फोर्स। सो सेंट्रीपेटल फोर्स विल बी एक्टिंग ऑन द सैटेलाइट एंड द ग्रेविटेशनल फोर्स विल एक्ट एज अ सेंट्रीपेटल फोर्स। सैटेलाइट विल ऑलरेडी हैव द वेलोसिटी vc, सैटेलाइट इज एक्टेड अपॉन बाय सेंट्रीपेटल फोर्स विच इज इक्वल टू ग्रेविटेशनल फोर्स, ड्यू टू दैट सैटेलाइट विल रिवॉल्व यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन अराउंड द अर्थ। ये तो बेसिक हो गया सैटेलाइट का, तो बाद में सब चीज़ें हमने आपको बताई है, क्रिटिकल वेलोसिटी क्या होता है, बाइंडिंग एनर्जी क्या होता है, एवरीथिंग आई हैव टॉट यू। सो इट इज नाउ योर ड्यूटी टू स्टडी दैट केयरफुली, प्रिपेयर द नोट्स, इसको क्या लिखने का जरूरत नहीं है, आपके पीडीएफ में सब दिया है उसको, सो नो नीड टू बी वरीड अबाउट दैट। हाँ इफ यू वॉन्ट टू नोट डाउन then you may make your own notes, that's good, no problem. So we will go ahead and actually the last point of this topic, after that one by one we will try to solve the problems also. So before that let me cover the last point of the topic. So last point mein hum kya sikhenge, last point mein hum sikhenge केपलर्स लॉ ऑफ प्लैनेटरी मोशन। ओके तो आई विल सजेस्ट यू, आपका जो मॉड्यूल है उस मॉड्यूल में पहले एकदम स्टार्टिंग को आपको केपलर्स लॉ मिलेगा, तो आई विल रिक्वेस्ट यू टू सी इट वन टाइम। ओके तो उसको देखो, हाँ पॉज करो, बाद में लेक्चर देखो, नहीं तो उल्टा करो, पहले लेक्चर देख के लो जैसा आपको अच्छा लगता है।
मतलब सर का पहले सिखाया हुआ समझ रहे हैं आपको, इफ वॉट एवर आई एम टीचिंग इफ यू आर रीडिंग दैट एंड देन यू आर कंफर्टेबल टू रीड दैट देन डू दैट, अदरवाइज फर्स्ट रीड दैट एंड देन यू विल बी कंफर्टेबल, आई डोंट हैव एनी प्रॉब्लम अबाउट दैट। तो आपको अगर पहले ये देखना है ये पहले देख लो, बाद में उसको रीड लो, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको उसका मेन एक्सट्रैक्ट बताने वाला हूँ एक्चुअली क्या है, तो आपको उसका अंदाजा आएगा, यू विल गेट द आइडिया व्हाट इज द के प्लस। ओके शैल वी स्टार्ट। तो के प्लस लॉ ये किसके लिए, किस चीज के लिए प्रोड्यूस किया है, नॉट प्रोड्यूस मतलब फाइंड किया है, बनाया है। तो के प्लस लॉ ये है किसी भी प्लैनेट की मोशन के लिए केपलर ने उसको फाइंड किया, उसको स्टेट किया है। केपलर्स लॉ ऑफ प्लैनेटरी मोशन, तो जो प्लैनेट्स हैं उनके मोशन के लिए केपलर ने ये लॉ बनाया। आपके पेज पीडीएफ के पेज नंबर 1 पे आपको ये सब मिल जाए। तो केपलर्स ने क्या बताया के अगर मैंने एक पोजीशन पे सन को पकड़ा, सपोज दिस इज माय सन, एस फॉर सन, तो जो सब प्लैनेट है वो क्या करते हैं, फर्स्ट लॉ के प्लस फर्स्ट लॉ
कौन सा भी अर्थ ऐसा नहीं सब जुपिटर लिया सैटर्न लिया हाँ उनका रेडियस ऑफ इलिप्स उनका रेडियस ऑफ सॉरी रेडियस ऑफ ऑर्बिट बदल सकता है लेकिन उसका ऑर्बिट तो इलिप्टिकली रहेगा तो ऑल द प्लैनेट्स रिवॉल्व अराउंड द सन ऑलवेज इन इलिप्टिकल ऑर्बिट पहले तो क्या अपन को देखना चाहिए वो इलिप्टिकल ऑर्बिट में मूव कर बाद में क्या सपोज ये दो महीने ऐसा एक्सेस है सेमी मेजर सेमी माइनर एक्सेस आपको मालूम है इलिप्स में नहीं ये तो आप जब आप यू विल स्टार्ट विद स्टडी ऑफ मैथ्स तो आपको वो समझ तो सेमी मेजर एक्सेस पे दो फोकस होते हैं दो फोका है उसका फोकस ए उसका प्लूरल फोका तो वो क्या करते हैं ऑल द प्लैनेट्स रिवॉल्व अराउंड द सन ऑलवेज इन द इलिप्टिकल ऑर्बिट जो फोकस है फोकस होता है ना वन ऑफ द फोकस वन ऑफ द फोका सन प्रेजेंट ऑल द प्लैनेट्स रिवॉल्व अराउंड द सन ऑलवेज इन इलिप्टिकल ऑर्बिट विद सन एंड वन ऑफ द फोका ओके तो ये तो आपको अभी आई थिंक यू हैव अंडरस्टूड दैट सब जो प्लैनेट है वो सन के अराउंड इलिप्टिकल ऑर्बिट में मूव करते हैं तो सन आइदर एक यहाँ पे नहीं तो यहाँ पे किसी भी एक फोकस को सन को लेते हैं सेमी मेजर एक्सिस पे और उस सन को सन के अराउंड को अपना इलिप्टिकल ऑर्बिट करें द रेडियस ऑफ इलिप्टिकल इलिप्टिकल ऑर्बिट मे चेंज फ्रॉम प्लैनेट टू प्लैनेट रेडियस ऑफ इलिप्टिकल ऑर्बिट मे चेंज फ्रॉम प्लैनेट टू प्लैनेट इसीलिए हर एक प्लैनेट का अपना खुद का टेम्परेचर होता है उधर के एरिया का उनके वहाँ के वो सीजन्स वगैरह होते हैं हाँ मोस्टली अभी बाकी प्लैनेट पे तो कोई रहता नहीं है रहने जैसा क्लाइमेट नहीं है उधर ह्यूमन बीइंग को सर्वाइव करने के लिए किसी भी चीज़ को सर्वाइव करने के लिए तो मोस्टली हम तो अर्थ का स्टडी करते हैं लेकिन व्हेन द कंसेप्ट ऑफ एस्ट्रोलॉजी एंड एस्ट्रोलॉजी अलग चीज़ एस्ट्रोनॉमी कम्स एस्ट्रोनॉमी में ये सब चीज़ों का आपको ख्याल करना पड़ता है गेटिंग माई पॉइंट तो आपको यही ध्यान रखना है ऑल द प्लैनेट्स रिवॉल्व फ्रॉम द सन इन ऑलवेज इन इलिप्टिकल ऑर्बिट विद सन एट वन ऑफ द फोकल तो ये हो गया केपलर्स फर्स्ट लॉ ऑफ प्लैनेटरी मोशन उसके बाद में क्या है उसके बाद में केपलर्स सेकंड लॉ उसमें क्या है उसमें बताया है कि ये जो प्लैनेट मूव करता है एज इट इज मूविंग इन इलिप्टिकल ऑर्बिट तो क्या होता है बेटा अगर वो सर्कुलर मोशन में मूव करता था तो हम क्या बोलते हैं तो किसी भी दिए हुए If I will be giving you some time, for example, say t, तो उस t time में अगर वो यहाँ से यहाँ चला गया suppose, तो ये बन जाएगा area swept, दिमाग ठीक से दिख देता हूँ उसको आपको दिख रहा है ना हाँ बिल्कुल दिख रहा है इसको बदलिए area तो एरिया स्वेप्ट मतलब क्या बाय रेडियस वेक्टर अब ये रेडियस वेक्टर क्या है आपकी सर्कुलर मोशन में हमने सीखा है वेक्टर ड्रॉन फ्रॉम द सेंटर टू द पोजीशन ऑफ द पार्टिकल इसको बोलते हैं रेडियस वेक्टर आर अगर आपको मालूम नहीं है तो बाजू को आप लिख सकते हो अ वेक्टर ड्रॉन फ्रॉम द सेंटर ऑफ द सर्कल टू द पोजिशन ऑफ द पार्टिकल किस पार्टिकल के जो पार्टिकल रिवॉल्व यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में रिवॉल्व कर रहा है तो मैंने यूसीएम के लिए दिखा था आपको बाद में इलिप्स में क्या हो जाएगा उसका होगा तो यहाँ पे क्या होता है
यहाँ पे अगर ये अपना पार्टिकल, अपना बॉडी, अपना सैटेलाइट, को कोई भी चीज़ है अपना अर्थ सन के अराउंड मूव कर रहा है, यहाँ पर ये सर्कुलर ऑर्बिट है, अपन को पढ़ना है इलिप्टिकल ऑर्बिट, आई नो दैट, बट आपको समझने के लिए पहले मैं सर्कुलर पे दिखाता हूँ एरिया स्क्वायर मतलब क्या होगा। तो ये अगर राइट साइड है तो जैसे जैसे ये बॉडी अपना पोजिशन चेंज करते जाएगा वैसे वैसे यहाँ से दिखाता हूँ, जैसे जैसे ये बॉडी अपना पोजीशन चेंज करते जाएगा तो यहाँ पे क्या हो गया आपको, तो पहले बॉडी यहाँ पे था, देखो यहाँ पे है पहले बॉडी, और जैसे जैसे ये बॉडी अपना पोजीशन चेंज करते जाएगा तो ये जो रेडियस वेक्टर है ये कुछ तो एरिया स्वीप आउट करेगा ना, उसको बोलते हैं एरिया स्वेप्ट बाय रेडियस वेक्टर। अभी क्या होगा, उसका अगर वेलोसिटी कॉन्स्टेंट है तो इन गिवन टाइम इट विल ट्रेवल इक्वल डिस्टेंस, तो ये एरिया यहाँ पे जो है वो आप कैलकुलेट कर सकते हो, बराबर गेटिंग माय पॉइंट, ओके। तो इसको बोलते हैं एरिया स्क्वायर बाय रेडियस, ओके। तो अभी अपना रूल क्या है, तो आपके मॉड्यूल में आई विल रिक्वेस्ट टू ओपन दैट, एंड इतना ही टाइम मेरे को बाकी उसको कुछ मत बोलो। पहला है उसको बोलते हैं, हाँ वो भी आपको ध्यान में रखना होगा, आई जस्ट फॉरगॉट दैट, दिस इज ऑल्सो कॉल्ड एज लॉ ऑफ ऑर्बिट्स। तीन लॉ है तो उसमें ऑर्बिट, टाइम पीरियड और आपका एरिया, दिस इज कॉल्ड एज लॉ ऑफ ऑर्बिट्स, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट लॉ ऑफ ऑर्बिट्स। दूसरा आएगा लॉ ऑफ एरिया, तो लॉ ऑफ एरिया में आपको इतना ही ध्यान रखना है, बाकी मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या है। द रेडियस वेक्टर जॉइनिंग द प्लैनेट विद द सन स्वीप्स आउट इक्वल एरियाज इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम, ये जो पहला सेंटेंस है बस उतना ही आपको उधर से याद करना। सो रेडियस वेक्टर जॉइनिंग, रेडियस वेक्टर आप लिख सकते हो उसको, मेरे को लिखने का जरूरत नहीं है, रेडियस वेक्टर जॉइनिंग द प्लैनेट टू द सन, तो ये इंपॉर्टेंट है, जॉइनिंग द प्लैनेट टू द सन, बाकी एक्सप्रेशन मैं करूँगा, ये लिखने के लिए आपको रूल याद होना चाहिए, ध्यान में रहना चाहिए, इसलिए मैं इसको लिख रहा हूँ, प्लैनेट टू द सन स्विप्स आउट इक्वल area in equal time, it sweeps out equal area in equal time। यहाँ पे देखो आपको यहाँ पे कुछ नहीं दिया, मतलब डायग्राम का इधर इधर जो दिया है वो थोड़ा सा आपको डिफिकल्ट जा सकता है, तो मैं आपको बता देता हूँ क्या होता है एक्चुअली। तो अभी इस सन को हम हटा देते हैं, वहाँ पे एक ऐसा छोटा वाला सन बना देते हैं ताकि आपको ध्यान में रहे क्या एक्चुअली। तो सपोज मेरा प्लैनेट पहले यहाँ पे था तो ये बन गया मेरा रेडियस वेक्टर, और किसी फ्री टाइम के बाद में वो यहाँ पे आया तो ये क्या बन गया, ये बन गया एरिया स्क्वायर्ड, एरिया स्क्वायर्ड। तो अगर हम वेलोसिटी लिखते हैं तो बेटा वेलोसिटी कैसे लिखते हैं, वेलोसिटी और स्पीड डिस्टेंस ट्रैवल अपॉन टाइम टेकन। तो अगर यहाँ पे डिस्टेंस नहीं है यहाँ पे एरिया है तो एरिया वेलोसिटी मतलब क्या हो जाएगा, एरिया वेलोसिटी इज इक्वल टू रेट ऑफ चेंज ऑफ एरिया, एरिया कवर्ड इन गिवन टाइम, बराबर ये सिंपल आपको समझ लेंगे। और फिजिक्स में अगर आपको उसको देखना है तो आप लिख सकते हो एरियल वेलोसिटी, कैसे मिलेगा आपको एरियल वेलोसिटी, मिलेगा आपको एरियल वेलोसिटी डी ए बाय डी टी। तो अगर आपका टाइम पीरियड कांस्टेंट है, इफ टी इज कांस्टेंट देन एरियल वेलोसिटी विल बी कांस्टेंट अकॉर्डिंग टू प्लस सेकंड। सो केपलर सेकंड ऑफ, वंस अगेन लेट मी
गिव यू द आइडिया अबाउट द पेपर. सेकंड लॉ, रेडियस वेक्टर जॉइनिंग द प्लैनेट टू द सन स्वीप्स आउट इक्वल एरिया इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम. अगर आपने टाइम सेम लिया तो एरिया इक्वल है. तो इसका मीनिंग क्या है, थोड़ा सा मीनिंग देखने के लिए जाते हैं. बिफोर दैट लेट मी सजेस्ट यू पॉज द वीडियो एंड नोट डाउन. ओके, हो गया बेटा, अभी आगे जाते हैं. ओके, तो ये थर्ड लॉ क्या बताता है वो आपको दिखा. अभी अपना अर्थ ही लेते हैं, तो अर्थ का खुद का जो वेलोसिटी है, जिस वेलोसिटी से वो यहां पे घूम रहे हैं, वो हो गया उसका वेलोसिटी एरियल, वो उसका वेलोसिटी. तो क्या हो जाएगा बेटा, ये डायग्राम भी मैं हटा देता हूँ, सिंपल डायग्राम बना देता हूँ ताकि आप समझ सको. ओके, लेट मी एक्सप्लेन यू क्या करने का. एक छोटा सा मैं एरियल बना देता, क्या थोड़ा ठीक से बनाया था इसको. तो अभी क्या है, सन तो यहां पर, तो व्हेन इट इज नियर टू द सन व्हाट विल हैपन. When it is near to the sun, the length of the radius vector will be less. तो जैसे जैसे वो आगे जाएगा, ये उसका ये distance ज्यादा हो जाएगा, distance ज्यादा हो जाएगा. और जब वो sun से दूर है तो ये distance कम हो जाएगा, ताकि उसका जो area है वो कम हो जाएगा. क्योंकि आपको मालूम है दिखने में वो अलग अलग दिख रहे हैं, दिखने में वो अलग अलग दिख रहे हैं, लेकिन एरिया स्वैप ऑफ कोर्स इट इज कॉन्स्टेंट, इट्स लुकिंग डिफरेंट. यहाँ डिफरेंट क्या है, यहाँ पे आपका प्लैनेट है तो छोटा वाला डिस्टेंस मूव कर रहा है, लेकिन आपको याद रखना है उसका रेडियस ऑफ द ऑर्बिट बड़ा है ना. रेडियस ऑफ द ऑर्बिट बड़ा होने की वजह से क्या हो जाएगा, उसका एरिया स्वैप हो जाएगा उतना ही रहेगा. और यहां पे क्या है, रेडियस ऑफ द ऑर्बिट छोटा तो ये डिस्टेंस ज्यादा ट्रेवल करता है, तो जहां पे वो डिस्टेंस ज्यादा ट्रेवल करता है वहां पे उसका रेडियस वेक्टर का लेंथ कम ज्यादा होता रहता है. मतलब उसका रेडियस रेडियस वेक्टर को दो लेंथ हो सकते हैं, एक मैक्सिमम एंड मिनिमम. उसको पेरिहेलियम अपोलियलियम ऐसा पेरिजी एंड अपोजी ऐसा एपीजी अपोजी ऐसा बोलते हैं उसको, पेरिजी आई थिंक अपोजी अपोजी और एपीजी. ओके, वही बोलते हैं उसको, एक रेडियस छोटा एक रेडियस बड़ा. सन से एकदम मैक्सिमम डिस्टेंस पे है वो एक रेडियस मिलता है, सन से मिनिमम डिस्टेंस पे वो एक रेडियस. सो इसके द्वारा जब वो घूमता है when it moves, तो it traces equal area in equal interval of time. तो अभी तक हमने दो लॉ स्टडी किए हैं. पहला लॉ हमने क्या स्टडी किया है, ऑल द प्लैनेट्स रिवॉल्व अराउंड द सन इन अ टिपिकल इलिप्टिकल ऑर्बिट. ऑल द प्लैनेट्स रिवॉल्व अराउंड द सन इन द इलिप्टिकल ऑर्बिट विद सन एट वन ऑफ द फोकाई ऑफ इट्स on the semi-major axis there are foci. So sun on the one of the foci of the orbits. All the planets revolve around the sun always in the elliptical orbit with the sun at one of the foci of the orbit. ये हो गया law of orbit. इसको हम बोलते हैं Kepler's first law of planetary motion. बाद में हमने सीखा Kepler's second law of planetary motion. उसको law of area में बोलते हैं. We also call it as law of
एरियाज। तो लॉ ऑफ एरियाज क्या है? तो द एरियल वेलोसिटी ऑफ द प्लैनेट इज ऑलवेज कॉन्स्टेंट, ऐसा भी बोल सकते हैं। और द रेडियस वेक्टर जॉइनिंग प्लैनेट टू द सन स्वीप्स आउट इक्वल एरिया इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम। तो हमने क्या बोला, द रेडियस वेक्टर जॉइनिंग द प्लैनेट एंड द सन स्वीप्स आउट इक्वल एरिया इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम। तो अभी हमने सीखा है अगर टाइम सेम है तो ये डिस्टेंस बदल जाएगा, डिस्टेंस चाहिए। अगर वो सन के नजदीक है, इफ द प्लैनेट इज नियर टू द सन, द डिस्टेंस कवर्ड बाय द प्लैनेट विल बी मोर, सो दैट रेडियस वेक्टर विल बी लेस। दैट्स व्हाई एज द रेडियस वेक्टर लेंथ इज लेस, सो इट विल स्वीप आउट दैट पर्टिकुलर गिवन एरिया। हियर द डिस्टेंस इज लेस बट द रेडियस वेक्टर लेंथ इज मोर, सो अगेन वॉट एवर दिस एरिया, दिस एरिया, दिस एरिया, एरिया स्वेप्ट आउट, एरिया स्वेप्ट आउट इन गिवन टाइम पर यूनिट टाइम इन कॉन्स्टेंट इंटरवल ऑफ टाइम विल बी सेम। तो अभी एरिया डिवाइडेड बाई टाइम, एरिया स्वेप्ट, एरिया स्वेप्ट अपॉन टाइम। सो जैसे हम स्पीड का लिखते हैं डिस्टेंस अपॉन टाइम, डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाई टाइम, वैसे ही हम लिख सकते हैं एरिया, एरिया स्वेप्ट पर यूनिट टाइम। तो डेरिवेटिव में उसको क्या लिखते हैं, डी ए बाई डी टी, डेरिवेटिव में उसको लिखते हैं डी ए बाई डी टी। सो डी ए बाई डी टी इज ऑलवेज कैप्ट कॉन्स्टेंट, सो इट मीन्स दैट द एरिया वेलोसिटी ऑफ द प्लैनेट इज ऑलवेज कैप्ट कॉन्स्टेंट। एंड लास्ट बट नॉट द लिस्ट दैट ऑलरेडी वी हैव स्टडीड, तो उसके ऊपर मैं ज्यादा एक्सरसाइज नहीं करूंगा। वो कहां से मिल गया, प्लस थर्ड ऑफ प्लैनेटरी, वो लिखने का जरूरत नहीं, स्क्वायर ऑफ द टाइम पीरियड is always directly proportional, ये तो हमने पढ़ा है, proportional to the cube of orbital radius or radius of the orbit। फिर से इसको repeat करता हूँ, square of the time period of revolution is always directly proportional to the cube of orbital radius। तो हम कैसे लिखते हैं, टी लिखते हैं ना, टी का हमने फॉर्मूला लिखा था, थोड़ा सा अलग 2π/b से हम उसको लिखते हैं। तो यहाँ पे हमको क्या लिखना पड़ेगा, टी स्क्वायर इज प्रोपोर्शनल टू आर क्यूब। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, लास्ट लेक्चर ऑल्सो I have given you the idea, make it 5-star, इसके ऊपर आपको 100% problem solve करने के लिए आते हैं। मैं जानता हूँ, मैं मानता हूँ कि अभी ये जो है अभी आपको 12th को बोर्ड में नहीं आने वाला, ताकि क्योंकि आपका 11th का था, लेकिन बट इट इज एज इम्पॉर्टेंट एज योर ऑल द 12th टॉपिक्स, बिकॉज योर टोटल इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, इफ यू नो दिस वेरी वेल then you will be able to understand electrostatics also. Now this thing, if you know this very well, you will be able to solve problems for JE, problems problems for CET also. तो आपके JE में, आपके CET में इसके problem आपको हर दम solve करने के लिए आते हैं, okay? तो ये solve करने के लिए आपको ये मालूम होना चाहिए। अभी हमने 12th 11th में सीखा है हमने कि किसी भी A का B से प्रोपोर्शनल है, b टू द पावर n, इफ a इज इक्वल टू b टू द पावर n, आपको मालूम है ये हो गया डायरेक्ट प्रोपोर्शन। तो अभी क्या हो जाएगा, तो ये डायरेक्ट प्रोपोर्शन है, तो क्या मैं लिख सकता हूँ t1 by t2 टू द पावर 2, मतलब t1 by 2 टू ब्रैकेट्स में विल इक्वल टू
आर वन बाय आर टू ब्रैकेट क्यू। ये क्यों लिख दिया? हर टाइम व्हेनेवर यू विल गेट प्रोपोर्शनली, व्हेनेवर यू विल गेट प्रोपोर्शनली यू हैव टू कीप द रिलेशंस इन योर माइंड। अगर डायरेक्ट प्रोपोर्शन है तो वन से वन को, टू से टू को, और अगर इनवर्स प्रोपोर्शन है तो वन से टू, टू से वन, टी वन बाई टी टू, वॉट एवर इट इज देयर स्क्वायर। हियर इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शन, सो इट विल कम आर वन बाय आर टू ब्रैकेट क्यू। लेकिन अगर आपको फोर्स है तो फोर्स कैसा है? इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द स्क्वायर ऑफ द डिस्टेंस। तो एफ वन बाय एफ टू कैसे आएगा आपका? आर टू बाय आर वन ब्रैकेट स्क्वायर, क्योंकि वो उल्टा है। तो ये प्रोपोर्शनलिटी आपको ध्यान में रखनी है। अगर प्रोपोर्शनलिटी आपको अगर ठीक से मालूम है देन यू विल बी एबल टू सॉल्व आई थिंक 5 to 6 प्रॉब्लम इन योर जेई पेपर एंड मच मोर प्रॉब्लम्स इन योर सीटी। गेटिंग माय पॉइंट? खाली प्रोपोर्शनलिटी जानना चाहिए और फॉर्मूला याद रहना चाहिए, बाकी कुछ नहीं होगा। प्रोपोर्शनलिटी देखने का, उसके हिसाब से उसका जो कुछ है वो कैलकुलेशन कर। सो इट्स वेरी इजी, नॉट अ टफ। ओके, सो इन दिस वे वी हैव कंप्लीटेड मेनी इंपॉर्टेंट थिंग्स, ऑल आई थिंक ऑल इंपॉर्टेंट थिंग्स इन योर ग्रेविटेशन टॉपिक। तो पहले तो हमने सब पहले ही मैंने सब चीज़ें सिखाई है। हाँ, आपको लग सकता है कि मॉड्यूल में ये प्रॉब्लम है, ये सर ने लिया, ये नहीं सर ने लिया, वैसे चीज़ नहीं है। जो जो टीचिंग का पार्ट है तो सब मैंने कंप्लीट कर दिया है, यहाँ पे कुछ सवाल नहीं। कुछ छोटे छोटे डेरिवेशन है वो आपको ट्राई करनी चाहिए, नहीं आ रहे देन यू मे आस्क मी। सम स्टूडेंट्स हैविंग प्रॉब्लम इन मॉड्यूल, सो नाउ वी विल गो फॉर मॉड्यूल। ओके, तो पहले हम जाते हैं मॉड्यूल के लिए। तो क्यों उनको प्रॉब्लम था? आई थिंक मैंने केपलर लॉ वगैरह पढ़ाया नहीं था, दैट इज़ वाई आई थिंक दे विल बी हैविंग, दे मे बी हैविंग प्रॉब्लम इन द प्रॉब्लम्स ऑफ क्वेश्चंस ऑफ द मॉड्यूल। ओके, तो थियरी बिट्स पीडीएफ 1 पेज नंबर 30। तो अभी हम प्रॉब्लम के लिए जाते हैं विदाउट लूजिंग टाइम, विल गो फॉर द प्रॉब्लम। पॉज द वीडियो एंड राइट दिस। ओके, तो यहाँ पे अभी हम चालू करते हैं। आप भी अपना मॉड्यूल फॉलो कर सकते हो, मेरे पास भी उसका पीडीएफ वर्जन है। थियरी बिट्स ऑन पेज नंबर 30, पीडीएफ 1। ऑनवर्ड्स जितना हो सके। थियरी बिट्स में क्या है? थियरी बिट्स में ज़्यादा आपको ऐसा क्वेश्चन नहीं मिलेगा जो ज़्यादा सॉल्व कर देगा। अभी केपलर्स लॉ पे दिखा है, टाइम पीरियड ऑफ अर्थ सैटेलाइट इन सर्कुलर ऑर्बिट इज इंडिपेंडेंट ऑफ, तो ये तो आपको टाइम पीरियड का फॉर्मूला है, उसमें जो नहीं है उसके ऊपर वो डिपेंड नहीं है, वो करने का है। बराबर समझ लो, टाइम पीरियड ऑफ अर्थ सैटेलाइट इन सर्कुलर ऑर्बिट इज इंडिपेंडेंट ऑफ। तो टाइम पीरियड के लिए फॉर्मूला निकालो, कैसे निकालने का? टी इज इक्वल टू, तो मैं आपको दिखाता हूँ। सब प्रॉब्लम में यहाँ पर डिस्कस नहीं करने वाला, थोड़े थोड़े करूँगा। 2πr/vc, वीसी का वैल्यू मालूम है, वीसी कितना है आपका? रूट ऑफ जी एम अपॉन कितना है आर सी। तो टी कितना मिल जाएगा? टी इज इक्वल टू 2πr root of r square upon gn, इसका square किया 4π square, हाँ sorry r square बन जाएगा, very sorry, ये r square बन जाएगा और ये r बन जाएगा into r upon gn। तो t square कितना बन जाएगा? 4π square r cube upon gn। तो अभी t किस किस चीज पे डिपेंड करता है? g पे, mass of earth, radius of the orbit, यहाँ पे क्या क्या दिया है? मास ऑफ द सैटेलाइट, रेडियस ऑफ ऑर्बिट तो है, तो ऑप्शन आपका पहले ही आएगा मास ऑफ द सैटेलाइट। ऐसे ये प्रॉब्लम को आपको सॉल्व करना है।
ये थ्योरी बेस्ड मतलब थ्योरी से ज़्यादा ताल्लुक रखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, इफ द अर्थ इज एट 1/4 ऑफ इट्स प्रेजेंट डिस्टेंस फ्रॉम द सन द ड्यूरेशन ऑफ द ईयर, क्या करने का है? कुछ नहीं है। देखो आर वन इज प्रेजेंट रेडियस एंड टी वन इज प्रेजेंट टाइम पीरियड। आर वन इज द प्रेजेंट रेडियस एंड टी वन इज द प्रेजेंट टाइम पीरियड। आपको मालूम है टी स्क्वायर इज प्रोपोर्शनल टू आर क्यूब, तो क्या लिख सकते हो आप? तो बेटा आप लिख सकते हो T2 upon R1 square will be R2 upon R1 bracket cube. तो अभी R2 upon R1 का वैल्यू मालूम है, उन्होंने क्या दिया है? If it is at 1/4 of its orbital radius right now. तो R2 कितना मिलेगा? R2 is equal to 1/4 R1, that is R2 is equal to R1 by 4. तो यहाँ पे क्या मिल जाएगा आपका? T1 square into R1 by 4 upon R1, R1 upon चला गया, तो क्या कितना मिलेगा? 4 नीचे आएगा, 4 4 16, 64, so T1 square upon 64, तो मेरा T2 कितना बन जाएगा? root of T1 square upon 64, तो ये कितना बन जाएगा मेरा? T2 बन जाएगा, T1 square मतलब T1 by 8, तो 1/8 of the present time period, divided by, मतलब time period कम हो जाएगा, बढ़ जाएगा? Of course, कम हो जाएगा, तो यहाँ पे देखो, 1/2 द प्रेजेंट ईयर, 1/8 द प्रेजेंट ईयर, 1/4 ऑफ द प्रेजेंट ईयर एंड 1/16 ऑफ द प्रेजेंट ईयर, तो आपका आंसर आ गया 1/8 ऑफ द प्रेजेंट ईयर। सो दिस इज द वे इन विच यू कैन सॉल्व द प्रॉब्लम्स रिगार्डिंग केपलर। ओके, अभी हम जाते हैं थोड़ा सा, अभी आप बाकी के प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो, थोड़ा सा हम जाते हैं प्रॉब्लम्स ऑन लॉ ऑफ ग्रेविटेशन। सो आई सजेस्ट यू बिफोर पॉज द वीडियो एंड राइट डाउन द थिंग्स। यहाँ पर मैंने लिखा था वो टी का, तो बेटा अभी हम जाते हैं प्रॉब्लम्स ऑन लॉ ऑफ ग्रेविटेशन। तो आई विल सजेस्ट यू टू ओपन प्रॉब्लम नंबर 8। आई थिंक रिचा धारिया वॉज हैविंग सम प्रॉब्लम, लेट मी चेक वन मिनट। रिचा सेंट मी सम डिटेल, रिचा धारिया, यस यस, शी वॉज हैविंग द प्रॉब्लम 8 and 11। सो प्रॉब्लम नंबर 8, सो आई रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू, ऑफकोर्स रिचा ऑल्सो, टू वॉच दिस प्रॉपरली। What is the problem? If Fg and Fe are gravitational and electrostatic forces, one minute, ये मेरा marker का कुछ problem। If Fg and Fe are the gravitational and electrostatic forces, Fg को लिखते हैं gravitational और Fe को लिखते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। ऑफ कोर्स इलेक्ट्रोस्टैटिक आपको अभी सिखाया नहीं है, इसलिए आपको प्रॉब्लम हो सकती है। बिटवीन द टू इलेक्ट्रॉन्स एट अ डिस्टेंस आर 0.1 meter, देन Fe अपॉन Fg अपॉन Fe इज इन द ऑर्डर ऑफ, सिंपल है, ये आपको आपकी एनसीईआरटी में भी मिल सकता है, एकदम सिंपल क्वेश्चन। कैसे करने का? देखो पहले देखो अपना न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, पहले देखो अपना न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, उसमें क्या दिया है? एफ जी इज इक्वल टू माइनस, ऑफकोर्स लिखने का जरूरत नहीं है, जी एम वन एम टू अपॉन आर स्क्वायर।
और दूसरा है अपना, दूसरा है कूलम्स लॉ, जो आपने आपकी 8, 9, और 10 है कूलम्स लॉ। बस तो इलेक्ट्रिकल फोर्स कैसे लिखते हैं, 1 बाय, तो नहीं तो उसको के लिखा, के Q1 Q2 upon R square। के मतलब क्या, इट्स अ डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, इट्स वैल्यू इज 1/4πε0। ये आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक में आएगा, तो अभी इसका जरूरत नहीं है, अभी इसका जरूरत नहीं है। आपको जरूरत क्या है, आपको जरूरत है देखने का, अभी यहाँ पे क्या है, एक इलेक्ट्रॉन है और यहाँ पे दूसरा है, उनके बीच में डिस्टेंस है 0.1 मीटर। तो पहले तो ये इलेक्ट्रॉन है तो इसका चार्ज माइनस ई रहेगा, इसका भी मतलब Q1 is equal to E, Q2 also is equal to E, तो उनमें फोर्स कैसे रहेगा, ये हो जाएगा रिपल्स, तो एक दूसरे को इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स में रिपेल करेंगे। नाउ इलेक्ट्रॉन को खुद का मास भी होता है, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होता है, 9.1 × 10⁻³¹ kg, इतना मास होता है। तो वो जो दो मास है वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे ग्रेविटेशन में, तो ग्रेविटेशनल फोर्स ऑलवेज अट्रैक्टिव, आपको मालूम है तो ग्रेविटेशनल फोर्स इज ऑलवेज अट्रैक्टिव, इज नेवर रिपल्सिव, और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स मे बी अट्रैक्टिव मे बी रिपल्सिव, डिपेंड ऑन द चार्जेस, लाइक चार्ज विल रिपेल ईच अदर, अनलाइक चार्जेस विल अट्रैक्ट ईच अदर। यहाँ पे अपने लाइक चार्जेस है, कौन है, दोनों भी इलेक्ट्रॉन है, ऑफ कोर्स आई एम श्योर दैट बोथ विल अट्रैक्ट सॉरी रिपेल ईच अदर, तो खाली ये फोर्स का वैल्यू लिखना है। तो अभी Fg upon Fe, तो क्या लिखेंगे, G m1 मतलब क्या, Me, m2 भी कितना आएगा, Me upon R square डिवाइडेड बाय, मीन्स उल्टा करके उसको उसको मल्टीप्लाई करो, तो मल्टीप्लाई बाय R square upon K Q1 E into E, तो इसका क्या मिलेगा अभी, तो Fg ठीक से देखो upon Fe, देखो अभी क्या क्या हो जाएगा, G Me square R square कट जाएगा upon K E square, G Me square upon K E square। तो इसका वैल्यू निकालते हैं, तो वैल्यू कितना आएगा बेटा, दिखा दो आपको कैसे आएगा, Fg upon A, G का वैल्यू कितना है, 6.67 × 10⁻¹¹ A 9.1 × 10⁻³¹ 32, क्योंकि उसका स्क्वायर है, डिवाइडेड k का वैल्यू लिखो 9 × 10⁻¹⁹ k का वैल्यू कितना डालना है आपको, 9 × 10⁻¹⁹ डालना है, तो ये क्या बन जाएगा, 9 × 10⁻¹⁹ इलेक्ट्रॉनिक, हाँ इलेक्ट्रॉनिक चार्ज कितना आता है, −1.6 × 10⁻¹⁹ यहाँ पे खाली उसका वैल्यू ऑर्डर ऑफ मैग्नीट्यूड दिखाना है, तो माइनस साइन का इधर रखने से कुछ ये 1.6 × 1.6 × 10⁻¹⁹ ये −92 −38, तो कुछ नहीं, इसको आप कैलकुलेट करो, यहाँ पे ये 9 बन जाएगा, ये 9 कट हो जाएगा, यहाँ पे 1.6 है, 16, 6 are 96 अप्रोक्सीमेटली, यहाँ पे 6 हो जाएगा, ये 6, 6 are 36, तो यहाँ पे भी कर सकते हो 16, 4, 4 are हो गया 16, 4 are 24, मतलब 24 में आएगा वो उसका ऑर्डर में, ये सब अगर आपने ये किया एडजस्ट किया तो जो 10 का पावर आएगा आपका वो आपको लिखना है, तो पावर कितना आएगा देखो, अभी ये यहाँ पे 2 + 2 - है, तो यहाँ पे ये 62 ये गया है, 62 + 10 = 72 + 1 = 73, और ये 9 और ये -30, तो 38 - 9 = 29,
-29 ऊपर जाएगा +29 बनेगा -73 करेक्ट -73 +29 और वो 24 वगैरह जो बन गया है उसका 24 मतलब जो वैल्यू है उसमें से दो डिजिट बन गया तो 2.4 बना सकते हैं उसको और भी उसका वैल्यू ऐसा करके इसका ऑर्डर ऑफ मैग्नीट्यूड आप निकाल सकते हो एंड आफ्टर दैट वॉट एवर विल बी द आंसर दैट विल बी योर आंसर. I hope Richa and all the students you have understood it nicely, no problem. So I will go some around this. I will request you to note this. Okay, तो ये हो गया आपका problem number 8. और उसने पूछा था problem number 11. Find the force statement. It's okay. That is not a big thing. Find the force statement. Gravitational force acts along the line joining the two interacting particles. Of course. Gravitational force is independent of medium. Yeah. Gravitational force forms an action-reaction pair and gravitational force does not obey the principle of superposition. Principle of superposition तो obey होता ही है. तो option number 4 आपका check करो वही आएगा answer. Okay. तो बेटा I will suggest you today you have to complete. हाँ क्या करो इसमें से जो थियरी के हैं थियरी बिट्स ट्राई टू सॉल्व दैट थियरी बिट्स. ओके कितने पेज नंबर पे ऊपर चला गया थियरी बिट्स तो एटलीस्ट ट्राई टू सॉल्व इट. ओके ठीक है तो मैं क्या करता हूँ अभी आपको थोड़ा सा फिर से उसका आइडिया देता हूँ ताकि आप ग्रेविटेशनल फोर्स वगैरह का जो प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व कर पाए. ओके अगर मैंने मॉडल में से दिया तो आपका प्रैक्टिस का आप कुछ नहीं करते घर में ऐसे बैठे इसलिए मैं आपको फिर से अपने जो प्रॉब्लम लिए है उसका एक्सप्लेनेशन. तो यहाँ पे देखो आपको क्या क्या आ सकता है एक तो आ सकता है इक्विलैटरल है एक आ सकता है आइसोस्फीयर बाद में आ सकता है रेक्टेंगल बाद में आ सकता है स्क्वायर. तो ये टाइप वन बन गया ये क्या बन गया टाइप वन जहां पे आपको सुपरपोजिशन प्रिंसिपल यूज करना है. तो क्या क्या आ सकता है आपको नेट फोर्स ऑन एनी पार्टिकल तो आपको प्रैक्टिस क्या करना है नेट फोर्स ऑन एनी पार्टिकल और दूसरा आपको प्रैक्टिस करना है नेट फोर्स एट सेंटर. तो पहले ये चीज आपको जाननी है नेट फोर्स ऑन एनी पार्टिकल एंड नेट फोर्स एट सेंटर. देखो बेटा मैंने आपको बेसिक चार टाइप दिया है. ओके तो इसका सेंटर कैसे आएगा इसको बोलते हैं सेंट्रॉइड इसको ऑर्थो सेंटर भी बोलते हैं है ना याद है. इसका कैसे आएगा इसका भी कुछ होगा ना जहाँ पे वो एक दूसरे को नहीं करेंगे इसको ज्यादा आता नहीं है सेंट्रॉइड पे ऐसा स्केल्स पे उसका सेंटर में काम आता है स्क्वायर के लिए आ सकता है इक्विलेटरल ट्रायंगल के लिए आ सकता है रेक्टेंगल स्क्वायर और इक्विलेटरल ट्रायंगल के लिए ये चीज आपका आ सकता है ये सेंटर हो गया ये भी बन गया इसका सेंटर. तो अभी अगर ऑन एनी पार्टिकल निकालना तो सपोज मैंने यहाँ पे पहला भी यहाँ पे लिखा ओके तो इसको वन बोलता हूँ तो वन में हम अपन क्या करेंगे आपको मैंने बताया था आपको मैंने बताया था सपोज ये एम वन है ये एम टू है सपोज ये एम है सब एम है एम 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 इसको ए बोलते हैं ए अगर ये तीनों भी सेम है तो उनका ग्रेविटेशनल फोर्स भी सेम हो जाएगा अगर अलग है तो अलग अलग फोर्स आएगा.
अभी फोर्स कैसे करेगा? सपोज ऑन दिस पार्टिकल मेरे को निकालना, तो ये क्या करेगा? ये पार्टिकल इसको अट्रैक्ट करेगा, तो ये बन गया ये फोर्स, और ये बन गया इस पार्टिकल की वजह से फोर्स। तो इक्विलेटरल एंगल मतलब ये कितना बन गया? 60 डिग्री। अभी कुछ प्रॉब्लम नहीं है, एक ऐसा है एक फोर्स ऐसा है, तो आपको वेक्टर एफ एंड ए बोधर से एफ ए बराबर ओके। तो आपका फॉर्मूला यूज करेगा एफ नेट, एफ नेट क्या लिख सकते हो? रूट ऑफ मैग्नीट्यूड। एंड डायरेक्शन कैसे रहेगा? डायरेक्शन ऑफ कोर्स यहां पे, क्योंकि दोनों का 30 डिग्री आएगा बीच में, और डायरेक्शन आएगा वो तो आप स्केलर वेक्टर में उसको जानते हैं। तो ये आएगा F1² प्लस F2² प्लस 2F1F2 cos थीटा। तो यहाँ पे क्या क्या हो जाएगा? F1 मालूम है आपको, F1 भी F है, तो ये क्या बन जाएगा? ये तो आई थिंक दो तीन स्टूडेंट ने इसको ठीक से बना के मेरे को भेजा भी था। आई थिंक साक्षी शोन मी द प्रॉब्लम सॉल्व बाय हर एंड दैट इज करेक्ट। ओके सो आई थिंक दैट साक्षी इज कंफर्टेबल विथ सॉल्विंग दिस टाइप ऑफ प्रॉब्लम्स। सो आई विल रिक्वेस्ट, आई थिंक अबीर ऑल्सो सॉल्व सम प्रॉब्लम्स। तो रिमेनिंग स्टूडेंट आसवाद पीसे इज देयर, संकल्प इज देयर, आर्यन आर्यन रघुवीर मेनी आर देयर। थोडंसं तुम्हाला बरं वाटायला पाहिजे, जरा आपलं काहीतरी रिलेशन काय म्हणतात काय म्हणतात हे डिस्कशन असं 1-to-1 झाल्यासारखं वाटायला पाहिजे म्हणून नाव घेतले। सगळ्यांची आठवण येते तुमची? ओके मध्ये मध्ये जरा असं थोडंसं येवायला येणार, तुम्ही लवकर येणार स्कूलमध्ये, धीर सोडू नका, आम्ही पण सोडत नाही, आम्हाला पण कंटाळा येतो हे सगळं असं करायचं आहे। समोर स्टुडंट असतील की बरं, ओके जस्ट लिव्ह दॅट कम्फर्ट F² प्लस F² प्लस 2F² कॉस 60। F² किती येणार? F² प्लस F² 2F² प्लस 2F² कॉस 60। 2F² बाहेर येण्याचं 1 प्लस कॉस 60, 1 प्लस कॉस थीटा, कॉस थीटा 2 कॉस स्क्वेअर थीटा बाय। आणि हां इथून तुमचं होतं आहे कॉस 60ची व्हॅल्यू टाकत ना, कॉस 60 किती येणार? साईन 60 रूट 3 बाय 2, कॉस 60 1 बाय 2। तो हा झाला 2 ने 2 कट केला, हा 2F² प्लस F² 3F², हा येणार रूट 3 आहे। आता तुम्ही मानवी ना कॅल्क्युलेशनची एक्सपेक्टेशन ऑनलाईन लेक्चरला करू नका बेटा, बिकॉज कॅल्क्युलेशन पार्ट यू हॅव टू डू बेटा। ओके आय विल गिव्ह यू द आयडिया हाऊ टू सॉल्व दॅट पार्ट। ओके सो कॅल्क्युलेशन पार्ट यू कॅन, अगर आयसोसेल असेल, इफ इट इज आयसोसेल, ओके आपण विज्ञान या नोट डाऊन कर सकते, क्योंकि बहुत सारे प्रॉब्लेम मॉड्यूल में आप इसको देख के कर सकते है ना। तो ठीक है तो अभी ये F1 हो गया, मास सेम हो जाएगा MMM, और ये भी सेम हो जाएगा, लेकिन ये सेम है। तो सपोज ये R1 है, ये R2 है, ये भी R2 है, तो अभी यहाँ पे क्या हो जाएगा? अगर मास सेम है तो ये बेटा जैसे कंडीशन है वैसा ये बदल सकता है। अभी यहाँ पर मास सेम है तो F इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू R स्क्वायर, तो डिस्टेंस ज़्यादा है तो F कम होगा, डिस्टेंस कम है तो F ज़्यादा होगा। तो ये F1 और ये F2 ऑन दिस बाय दिस, ऑन दिस बाय दिस, दिस आर द टू फोर्सेस। एंगल आपका कितना आएगा? जो कुछ दिया है वो एंगल आपको मिलेगा। ऐसे चले राइट एंगल ट्रायंगल है तो 45-45 बन जाएगा, लेकिन ये दो एंगल सेम रहेगा है ना, तो इसके लिए वो यूज कर सकते। तो इस पार्टिकल पे जितना फोर्स रहेगा उतना ही फोर्स इस पार्टिकल पे रहेगा, खाली ये इसका रिजल्ट ऐसे जाएगा, इसका रिजल्ट ऐसे जाएगा, और इसका रिजल्ट ऐसे जाएगा। क्यों? इस पार्टिकल पे दोनों भी डिस्टेंस सेम है, तो फिर से आप बना सकते हो एफ और एफ, और ये थीटा बना सकते हो जो कुछ दिया है एंगल उसके हिसाब से आप कर सकते हो। और गेटिंग अप इट्स सिंपल, इट्स वेरी सिंपल, नो नीड टू बी वरीड अबाउट दैट, एकदम कुछ प्रॉब्लम नहीं है, आप उसको कर सकते हो। आप में मन में कॉन्फिडेंस रखो, आप कर सकते हो।
स्क्वायर को भी वही खाली स्क्वायर के लिए क्या हो जाएगा, अभी अगर दो तीन मास है यहाँ पे तो ये क्या करके ये एडिट करेगा, ये एडिट करेगा और ये भी एडिट करेगा, तो हर टाइम आपको तीन फोर्स मिलेगा। तो तीन फोर्स मिलने से कुछ प्रॉब्लम नहीं है, आप क्या करो दो फोर्स का पहले निकालो, नहीं तो क्या करो ये और ये फोर्स का अगर सेम है फोर्स, ये और ये सेम है ना, तो ये 45 ये 45, तो कैसे करेगा दिखा दिखा कर, अगर दिस इज एफ दिस इज ऑल्सो एफ देन इसको यहाँ पे इसको ले लो, इसको क्या ले सकते हो एफ कॉस 45 मतलब कितना हो जाएगा एफ बाय रूट टू, इसको भी यहाँ से ले लो ये भी बन जाएगा एफ कॉस 45 दैट इज एफ बाय रूट टू, ये एफ बाय रूट टू ये बाय रूट टू, और इसको अगर मैंने लिखा एफ डैश तो आपका एफ नेट कितना आएगा, एफ नेट आएगा एफ डैश प्लस 2fy रूट टू, मतलब ये 2 का रूट टू कर सकते हो तो रूट टू एफ ये भी लिख सकते हो रूट टू एफ ऐसे निकाल सकते हो इसके लिए। अब यहाँ सेंटर निकालो तो आपको मालूम होना चाहिए सेंटर पे स्क्वायर हो रेक्टेंगल हो क्या हो जाएगा 0 एट द सेंटर, ये तो बोलने की चीज़ नहीं है, ये तो आपको ध्यान में रखना ही चाहिए। तो आई थिंक एवरीथिंग इज गिवन देयर इन योर दैट मॉड्यूल, तो मॉड्यूल के प्रॉब्लम का प्रैक्टिस करो। तो आज क्या करो, हाँ आपका अपना ये था आज का आपका काम जो है, तो आपको आज मॉड्यूल में आपको थियरी, हाँ तो एक काम करो एक एक पॉइंट है ना उसके पॉइंट के सब आप सॉल्व करके रखो, जो कुछ आता नहीं है आपको जैसे आज रिचा ने भेजा था, जैसे जैसे आप बोलते जाओगे तो मैं पर्सनली भी आपको भेजते जाऊंगा, कभी कभी लेक्चर में भी उसको मैं इंक्लूड करूंगा। तो मोस्टली टुमारोज लेक्चर आई विल कीप फॉर थ्रू प्रॉब्लम सॉल्विंग थ्रू आउट, और ये ऑनलाइन है तो फटाफट भी बन जाएगा, आई विल ट्राई टू सॉल्व एज मच एज प्रॉब्लम्स एज पॉसिबल डिफरेंट। तो कल का लेक्चर होने वाला है धमाका प्रॉब्लम सॉल्विंग, धमाका नहीं होने वाला है, 15-20 प्रॉब्लम तो हम सॉल्व करेंगे, डेढ़ घंटे का लेक्चर है तो उसके हिसाब से 90 मिनट्स वी आर गेटिंग, डेढ़ मतलब एक घंटा हम डेढ़ घंटे का लेंगे, टुमारो आवर लेक्चर विल बी 1 hour 30 minutes ओके, सो दैट राउंड अबाउट 25-30 मिनिमम 20 मैक्सिमम 30 ये प्रॉब्लम हम मॉड्यूल से सॉल्व करेंगे। आपको अगर किसी भी प्रॉब्लम में किसी भी कंटेंट में दिक्कत है यू मे कॉल मी मीन्स यू मे पुट द मैसेज ऑन द व्हाट्सएप, इमीडिएटली आई विल बी गिविंग द वॉट एवर इज द रिस्पॉन्स एंड आफ्टर गिविंग यू द रिस्पॉन्स आई विल एक्ट अकॉर्डिंगली ओके। अगर उसी टाइम में फ्री हूँ देन आई विल बी सॉल्विंग इट ऑन द सेम टाइम, अगर आपको बाद में चल सकता है तो आफ्टर दैट वन एवर आई विल गेट टाइम आई विल एक्सप्लेन यू। एक्सप्लेनेशन के लिए मैं ऑडियो यूज़ कर सकता हूँ, मैं छोटा सा मेरा वीडियो ऐसा बना के सेंड कर सकता हूँ, कभी कभी अगर प्रॉब्लम बड़ा है तो उसको सॉल्व करके भेजूँगा। अगर आपको उसमें कुछ दिक्कत है तो डोंट हेजिटेट टू आस्क मी ऑन द व्हाट्सएप और यू मे ऑल्सो कॉल। कॉल में क्या होता है कभी कभी हमारा भी अभी ये मेरा लेक्चर रिकॉर्ड हो रहा है, आपको अभी लाइव दिख रहा होगा बाद में प्रीमियर, लेकिन मेरे लिए अभी रिकॉर्ड हो रहा है, तो कभी कभी कॉल उठाने में दिक्कत आ सकता है, लेकिन इफ़ यू आर हैविंग योर क्वेश्चन रेडी विथ यू ऑन व्हाट्सएप यू मे आस्क। और थर्ड थिंग डाउट सेशन DS इट इज़ देयर, स्टिल स्टूडेंट्स आर नॉट कमिंग फॉर डाउट सेशन, हमको 15-20 मिनट आपके लिए इंतज़ार करना पड़ रहा है, वी हैव टू वेट ओवर देयर 25-30 minutes फॉर यू पीपल टू कम, एंड इफ यू आर नॉट कमिंग एंड आई विल वेट फॉर मैक्सिमम 10 minutes। हाँ कभी कभी हमारा भी होता है स्कूल में कुछ प्रॉब्लम काम होता है मीटिंग होता है या बहुत सारी चीज़ें होती है, वी ट्राई टू कंटिन्यू विद द गूगल मीटिंग ऑन द सेम टाइम। तो पिछली बार भी मैंने देखा था गूगल मीट किया लेकिन एक दो स्टूडेंट आए, वो भी आते हैं मतलब ऐसा सर को बोल लेकिन हाँ आए थे, ऐसा नहीं है मतलब आई एम नॉट पर्सनली स्पीकिंग अबाउट एनी बडी, लेकिन गूगल मीट इसके लिए है कि आपको जो प्रॉब्लम्स है क्या होता है
हर दम आप मेरे को ही कॉल करोगे, तो मैथ्स कब करोगे, केमिस्ट्री कब करोगे, इफ यू आर डूइंग ओनली मैथ्स और ओनली केमिस्ट्री नहीं, फिजिक्स कब करोगे, ये सब चीज़ें आपका उसका ख्याल रखने के लिए एक प्लान बना है ना, तो गूगल मीट में तो आपको आना ही चाहिए। सो आई रिक्वेस्ट एवरीबडी, ये जो है जो रिकॉर्ड है वो सब रिकॉर्ड वी आर कीपिंग विद अस। ओके, सो टुडे आई थिंक इट्स इनफ फॉर टुडे, रिवीजन स्टॉप हियर, अगेन टुमारो वी विल कम अप विद द प्रॉब्लम सॉल्विंग, टिल दैट स्टे होम, स्टे सेफ एंड स्टे ट्यून्ड विद फिजिक्स। थैंक यू, थैंक्स फॉर, बाय बाय।